इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको फ़ोन पे के अंदर साउंड नहीं आ पाते हैं, मान के चलिए कि आप अपने किसी डिवाइस से उसको लगा रखा है बोलने के लिए, तो आपके फ़ोन पे पर ही साउंड नहीं आएंगे तो उस पर भी नहीं आएंगे। तो रीज़न क्या होता है इसका, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। देखिए, सबसे पहले आपको एक कंडीशंस को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आपको इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है हमेशा कि आप नंबर से, अपने यूपीआई नंबर से बैलेंस मत डलवाइएगा। उस सिचुएशन में नोटिफिकेशन भी नहीं आ पाती और आपकी ट्रांजैक्शन भी नहीं बढ़ पाती। और यहाँ पर आपको क्यूआर कोड का हमेशा यूज़ करना है। आप किसी को भी दे क्यूआर कोड दे, जिससे कि आपको साउंड वगैरह भी आए एंड आपको सब चीज़ दिखाई दे, कि आती नहीं है। और कभी कभी तो ऐसा भी होता है कि हमारे जो है साउंड ही नहीं आ पाते हैं किसी भी सिचुएशन में, किसी भी कंडीशंस में। तो वो क्या दिक्कत रहती है, देखिए उस सिचुएशन में आप जो है प्ले स्टोर पर जाइए और फ़ोन पे को यहाँ से सर्च करिए, ठीक है। और सर्च करने के बाद इसे जो है यहाँ से खोलिए और इसके अंदर अगर आपको अपडेट दिखाई दे तो अपडेट कर लेना है। अब अपने फ़ोन में भी सेटिंग्स देख लेनी है, कभी यहीं से बंद हो तो यहाँ पर आपको सेटिंग्स में जाना है और यहाँ पर सबसे पहले नोटिफिकेशंस में जाना है आपको। नोटिफिकेशंस एंड सेंटर्स यहाँ पर आपको दिख जाएगी। तो आपको यहाँ पर ऐप नोटिफिकेशन दिखाई देगी। यहाँ पर सारी नोटिफिकेशंस आपको आएगी, क्योंकि साउंड भी तभी आएंगे गाइस जब नोटिफिकेशन चलेगी। तो यहाँ से सबसे पहले आप फ़ोन पे से इसको जो है स्टार्ट करके रखिएगा, बंद मत करके रखिएगा, ठीक है। ऊपर नीचे आ रहे हैं लेकिन मैं सर्च कर लेता हूँ यहाँ पर, तो ये आ गया हमारा फ़ोन पे। तो इसे आप हमेशा ऑन करके रखिए और इसके साइड में आप क्लिक करेंगे तो आप थोड़ी सी नीचे जाएंगे तो यहाँ पर अलाउ प्लेइंग साउंड्स दिखाई दे जाता है। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर टिक करके लगाइएगा। तो आपको ये इतना सा प्रोसेस करना पड़ेगा, फिर आपकी जो प्रॉब्लम होगी ये सॉल्व हो जाएगी।